बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार स्पाइसी और क्रिस्पी चिकन विंग्स की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही आसानी से और बड़े ही बेसिक से मसालों के साथ हम इन्हें बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में तैयार करेंगे। तो चलें आएँ जल्दी से टाइम को वेस्ट किए बिना रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 1 किलो विंग्स लिए हैं। इन्हें मैंने 1 टेबलस्पून नमक और 4 टेबलस्पून सिरका लगाकर पानी में डिप करके रख दिया था करीब 20 मिनट के लिए। 20 मिनट के बाद इन्हें मैंने सादा पानी से बहुत ही अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। ऐसा करने से चिकन की तमाम इम्प्योरिटीज निकल जाती हैं, चिकन बिल्कुल क्लीन हो जाता है। अब इसकी मैरिनेशन करेंगे तो हाफ कप के बराबर इसमें दूध शामिल करेंगे और 1 टेबलस्पून इसमें सोया सॉस और स्पाइसी टच देने के लिए 2 टेबलस्पून के बराबर चिली सॉस ऐड कर देंगे। 1 टीस्पून इसमें हम गार्लिक पाउडर का शामिल कर देंगे। गार्लिक पाउडर ना हो तो 2 से 3 लहसुन की कलियां आप इसमें फाइन चॉप करके ऐड कर सकते हैं। 1 टीस्पून नमक या हस्बे जायका इसमें शामिल करेंगे। 1 टीस्पून इसमें चिकन पाउडर का शामिल करेंगे। 1 टीस्पून इसमें हम सुरख मिर्च पाउडर का शामिल करेंगे और 1 टीस्पून इसमें हम चिली फ्लेक्स ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून इसमें हम काली मिर्च पाउडर का और हाफ टी स्पून इसमें हम गरम मसाला पाउडर का शामिल कर देंगे। बस यही बेसिक से मसाले ऐड करके इनको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि मसाले हर पीस पे अच्छी तरह से कोट हो जाएं। मिक्स करके इनको मैरिनेट होने के लिए रखेंगे करीब 8 से 10 घंटे के लिए। अगर आप इन्हें ओवरनाइट रखेंगे तो रिजल्ट बहुत ही शानदार मिलेंगे। तो यहाँ पे चिकन की मैरिनेशन को करीब 10 से 12 घंटे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इन्हें फ्राई करने के लिए कोटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने 2 कप के बराबर मैदा लिया है। इसमें 1 टीस्पून हम गार्लिक पाउडर, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून सुरख मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स और हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर का इसमें शामिल कर देंगे। बड़े ही सादा से मसाले हैं जो हर घर के किचन से आसानी से मिल जाते हैं। मसाले सारे ऐड करके हमने मैदे के साथ इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है ताकि सारे यकजान हो जाए। कोटिंग के लिए मैदा रेडी हो चुका है और इसके साथ मैंने ठंडा यख पानी ले लिया है। अब हमने क्या करना है कि मैरिनेटेड चिकन विंग के एक पीस को उठाएंगे और इसे मैदे से अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। कोट करके इसे हम ठंडे पानी से डिप करेंगे। अच्छी तरह से डिप करके फिर वापस इसे मैदे वाले बाउल में ट्रांसफर करेंगे। अब स्टार्ट होती है असल गेम। अब हाथों को हमने जेंटली प्रेस करते हुए मैदे को विंग के ऊपर कोट करना है। कोट करके अच्छी तरह से हमने इसको झटकना है। झटकेंगे या शेक करेंगे, जितना अच्छा हम इसको झटकेंगे या शेक करेंगे उतने ही अच्छे क्रम्स बनकर तैयार होंगे। तो देखें, बिल्कुल इसी प्रोसेस को रिपीट करते हुए हम एक बैच फ्राई करने के लिए विंग्स को कोट कर लेंगे। तो यहाँ पे कोटिंग के दौरान ही ऑयल को गर्म होने के लिए मैंने गैस पे चढ़ा दिया था। ऑयल हमारा प्रॉपर गर्म होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा ठंडा और ना बहुत ज़्यादा गर्म। दोनों सूरतों में विंग्स खराब हो जाएंगे। अब इस हॉट ऑयल में विंग्स को हम 1 बाय 1 करके ऐड कर लेंगे फ्राई होने के लिए। 4 से 5 मिनट हम इनको प्रॉपर फ्राई होने देंगे। 4 से 5 मिनट के बाद जब इनकी कोटिंग फर्म हो जाए तो तब हम इनकी साइड को पलट लेंगे। चिकन बिल्कुल कच्चा है तो इन्हें हम मैक्सिमम 8 से 10 मिनट के लिए दोनों साइडों से प्रॉपर फ्राई करेंगे। और अब यहाँ पे आप इनकी प्रॉपर लुक चेक कर लें। माशाल्लाह से नाइस गोल्डन कलर में और बेहतरीन क्रम्स के साथ ये फ्राई हो चुके हैं। ओवरनाइट मैरिनेटेड हैं तो इतने टाइम में ये माशाल्लाह से बेहतरीन पक चुके हैं। तो इस स्टेज पे अब हम इन्हें निकाल लेंगे और आपने देखा कि कितना आसान है इन्हें बनाना। बिल्कुल कम बजट में बेसिक से मसालों से हम इन्हें रेस्टोरेंट स्टाइल में घर में आसानी से तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इन्हें गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। इन्हें मैंने सर्व किया है केचप के साथ। आप अपनी फेवरेट कोई भी डिप सॉस इसके साथ एंजॉय कर सकते हैं। माशाल्लाह से आपको इनकी लुक से ही अंदाजा हो गया होगा कि ये कितने डिलीशियस बनके तैयार हुए हैं और यकीन करें खाने में ये उतने ही मज़े के हैं। तो रेस्टोरेंट को फिर अवॉइड करें, घर पे बनाएं आसानी से बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में, जो कि हाइजेनिक होने के साथ साथ बजट फ्रेंडली भी होंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी आज की ये रेसिपी आप सभी को ज़रूर पसंद आई होगी।
पसंद आए तो प्लीज़ यार इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर किया करें अपनी फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ। आप सभी मेरे देखने वाले बहन भाइयों का दिल की गहराइयों से ढेरों ढेर शुक्रिया। आपसे फिर मिलूंगी इंशाल्लाह एक न्यू सुपर टेस्टी रेसिपी के साथ। इजाज़त दीजिएगा मुझे। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह निगहबान।